दो फिनोमिना हैं, एक है सर्जिंग और दूसरा है चोकिंग। ये दोनों फिनोमिना ऐसे हैं कि आज तक मेरे को भी कंफ्यूज करते आए हैं। समझने में थोड़ी दिक्कत करते हैं। थ्योरी हम पढ़ लेते हैं, समझ में आ जाता है, बट एक्चुअल में क्या होता है ये मेरे को भी आज तक भी दिक्कत होती है समझने में। बट फिर भी मैं कोशिश करूँगा दो छोटी छोटी वीडियो बना के सर्जिंग और चोकिंग को समझाने की। इस वीडियो में मैं सर्जिंग समझाऊंगा और दूसरी वीडियो में चोकिंग। ये दो अलग अलग कंडीशन है। तो सर्जिंग समझते हैं अभी क्या है। किसी भी कंप्रेसर के लिए, मैं बात कंप्रेसर और पंप दोनों के लिए कर सकते हैं, मैं कंप्रेसर को लेके समझा रहा हूँ। किसी भी कंप्रेसर को जब आप खरीद के लाते हो तो उसका जो मैन्युफैक्चरर होता है वो आपको बताता है उसके कैरेक्टरिस्टिक को, यानी कि भाई मेरा जो कंप्रेसर है वो अगर आप इस रेंज में चलाओगे, इतना इनपुट दोगे तो आपको इतना आउटपुट मिलेगा। और उसके उस कैरेक्टरिस्टिक को सारे बताने से रहा में, तो इसलिए कर्व के रूप में देता है जिनको ऑपरेटिंग कर्व बोलते हैं। यहाँ पे थोड़ा देख लो, ये मैं एक कर्व इसका लिया हुआ है, जैसे कि ये एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग कर्व है। ये रुको मैं दिखाने दो सही से, हाँ जी। तो ये ऑपरेटिंग कर्व है। ये बेसिकली एक ग्राफ है जिसमें एक्स एक्सिस पे फ्लो रेट दिया हुआ है, यानी कि आपके कंप्रेसर में कितना फ्लो रेट होगा, तो आउटलेट पे आपको डिस्चार्ज प्रेशर कितना मिलेगा, उसके इन दोनों का जो रिलेशन है वो इस ग्राफ में शो किया हुआ है। जैसे कि अगर आपका डिस्चार्ज Q1 होगा तो आपको कॉरस्पॉन्डिंग प्रेशर P1 मिलेगा, बट अगर डिस्चार्ज आपने कम किया, Q1 से Q2 किया, तो आप हायर डिस्चार्ज प्रेशर, आउटलेट प्रेशर ले सकते हो किसी एक पर्टिकुलर आरपीएम पे। ऐसे ही किसी दूसरे अगर आरपीएम पे आप अपना कंप्रेसर चला रहे हो तो उसके अकॉर्डिंग आपको कितने फ्लो रेट पे कितना डिस्चार्ज मिलेगा, ये उसका ऑपरेटिंग कर्व बताता है। ठीक है, तो इसको बोलते हैं स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग कर्व। अब किसी ये अलग अलग आरपीएम पे हमने 3 कर्व बनाए हुए हैं, ऐसे ही इनके बीच में बहुत सारे कर्व हो सकते हैं। तो मैं किसी एक आरपीएम के कर्व को लेके समझाने की कोशिश करता हूँ। सपोज ये 11,500 आरपीएम पे जो कर्व बना हुआ है, ये कर्व इस डायरेक्शन में जा रहा है। इसका साफ साफ मतलब ये है कि अगर आप इस डायरेक्शन में जाते हो, यानी कि इसका फ्लो रेट कम कर रहे हो, तो ये ऊपर की साइड जा रहा है, यानी कि डिस्चार्ज प्रेशर आपका बढ़ता जाएगा। ठीक है, और हम ऐसा कह सकते हैं कि मैक्सिमम फ्लो रेट आपको मिलेगा मिनिमम डिस्चार्ज प्रेशर पे, और मिनिमम डिस्चार्ज पे आपको मैक्सिमम प्रेशर मिलेगा। तो उसका मैन्युफैक्चरर हमें बताता है कि भाई मेरा कंप्रेसर ऐसा है कि इस प्रेशर से 11,500 आरपीएम पे अगर आप इसे चलाओगे तो ये इसकी मैक्सिमम लिमिट होती है, इससे ज़्यादा डिस्चार्ज प्रेशर ये नहीं दे पाएगा। वो इस चीज़ को पहले से में बताता है ऑपरेटिंग कर्व में। और ये पॉइंट जो होता है मैक्सिमम कैपेसिटी वाला पॉइंट, मैक्सिमम डिस्चार्ज जितने पे मिल सकता है, और इसके कॉरस्पॉन्डिंग मिनिमम फ्लो रेट होता है, तो ये पॉइंट कहलाता है सर्ज पॉइंट। और ये किसी एक आरपीएम पे मैंने ये पॉइंट, एक पॉइंट मिला है। ऐसे ही अलग अलग आरपीएम पे मेरे को ये पॉइंट मिलते जाएंगे। इनको अगर ज्वाइन करता जाऊंगा तो ये बन जाती है एक सर्ज लाइन। ये जो लाइन है सर्ज लाइन। कोई भी कंप्रेसर मैं लेके आऊँगा, मुझे जिस भी पता है कि मेरे को इतने आरपीएम पे चलाने हैं, तो इसके राइट हैंड साइड में ही मैं अपना कंप्रेसर चला सकता हूँ। लेफ्ट हैंड साइड में कभी नहीं पहुँचेगा, क्योंकि इससे ज़्यादा प्रेशर उसका कभी नहीं पहुँचेगा। सो दिस इज कॉल्ड ऑपरेटिंग जोन। ठीक है, अब आते हैं सर्जिंग। ये हमें पता चल गया कि सर्ज पॉइंट उसे कहते हैं जहाँ पे कंप्रेसर अपने मैक्सिमम डिस्चार्ज प्रेशर की, यानी कि मैक्सिमम कैपेसिटी पे पहुँच जाएगा, वो उसका सर्ज पॉइंट कहलाता है। अब ये तो ठीक है। अब जो कंप्रेसर होते हैं, कंप्रेसर में सर्जिंग फिनोमिना क्या होता है उसको समझने की कोशिश करते हैं। उससे पहले आप ये समझो कि कंप्रेसर में होता क्या है। इस फिगर पे सिर्फ ध्यान दो। ये कंप्रेसर का इनलेट है, और ये ऐसा होता है कि इसको हम बोलते हैं इम्पेलर में एयर और जो भी फ्लूइड कंप्रेसर में एंटर कर रहा है वो इनलेट एंटर करता है। इम्पेलर क्या करता है, बहुत तेज घूमता है तो उसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ाता है, तो उसकी काइनेटिक एनर्जी को इंक्रीज करता है। अब काइनेटिक एनर्जी यानी कि उसकी वेलोसिटी एक तरीके से इंक्रीज होगी। अब उसके बाद क्या लगा रहता है उसमें, डिफ्यूज़र।
डिफ्यूजर में काइनेटिक एनर्जी उसकी कम होती है और वो काइनेटिक एनर्जी बर्नौली इक्वेशन अगर आप देखो तो प्रेशर एनर्जी में कन्वर्ट होती है। ये मैंने लिखा है यहाँ पे, काइनेटिक एनर्जी कम होती है और प्रेशर उसका इंक्रीज होता है। कंप्रेसर का मतलब ही क्या है भाई, प्रेशर इंक्रीज करना। तो अपना ऑब्जेक्टिव है प्रेशर को इंक्रीज करना। जो इनलेट प्रेशर आएगा, इनलेट प्रेशर और आउटलेट प्रेशर जो आएगा वो उससे ज़्यादा होना चाहिए। तो ये इम्पेलर पहले उसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ा देता है, डिफ्यूजर में वो वेलोसिटी कम करके, उस डिफ्यूजर नोजल का जस्ट उल्टा होता है। नोजल में वेलोसिटी बढ़ती है, डिफ्यूजर में वेलोसिटी कम होती है। तो वेलोसिटी कम करके उसके प्रेशर को बढ़ा देगा। ये काम होता है इसके। ये पूरा एक कंप्रेसर है, इनलेट, इम्पेलर और डिफ्यूजर दो उसको देख के। इनलेट कंडीशन फिक्स है, किसी एक पर्टिकुलर इनलेट कंडीशन के लिए ही मेरे ऑपरेटिंग कर्व को हम डिफाइन करते हैं। तो किसी एक पर्टिकुलर इनलेट कंडीशन के लिए ये ऑपरेटिंग कर्व बना हुआ है। अच्छा, अब दूसरी चीज समझिए कि मेरे को पता चल गया कि मैक्सिमम हेड कैपेसिटी है। मान लो कि मेरे को ये मैक्सिमम कैपेसिटी जो है वो रीच कर गए। ये इम्पेलर है, इम्पेलर के आउटलेट पे जो मैक्सिमम कैपेसिटी आनी थी वो पहुंच चुके हैं। उसके बाद मुझे पता है कि डिफ्यूजर में अगर फ्लो एंटर होगा तो डिफ्यूजर का प्रेशर हमेशा इसके प्रेशर से ज़्यादा होगा। अगर डिफ्यूजर का प्रेशर P2 है, यहाँ इम्पेलर आउटलेट का प्रेशर P1 है, तो P2 हमेशा ज़्यादा होगा। यानी कि अगर यहाँ मान के चलो 100 यूनिट प्रेशर है, यहाँ पे 150 यूनिट प्रेशर है। अब चूंकि प्रेशर यहाँ ज़्यादा है और यहाँ कम है और ये प्रेशर अपनी मैक्सिमम कैपेसिटी को रीच कर चुका है, यानी कि सर्ज पॉइंट पे पहुंच चुका है, तो ये प्रेशर इससे ज़्यादा नहीं बढ़ सकता। बट यहाँ प्रेशर बढ़ रहा है डिफ्यूजर में। क्यों? क्योंकि ये डाइवर्जिंग सेक्शन है तो उसमें प्रेशर बढ़ेगा। अब ये प्रेशर ज़्यादा है और ये कम है, तो फ्लो की एक्चुअल डायरेक्शन ये थी, बट चूंकि यहाँ प्रेशर ज़्यादा है और यहाँ कम है तो फ्लो रिवर्स डायरेक्शन में मूव होना शुरू हो जाएगा। दिस इज कॉल्ड फ्लो रिवर्सल। यानी कि मैं कंक्लूजन यही बोल सकता हूं कि अगर प्रेशर बढ़ाते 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 मैं सर्ज पॉइंट पर पहुंच जाऊं, यानी कि मैक्सिमम कैपेसिटी पर पहुंच जाऊं, तो उसके बाद जो फ्लो की डायरेक्शन है वो रिवर्स होगी, क्योंकि इधर प्रेशर ज़्यादा होगा, इधर प्रेशर कम होगा। ये फ्लो को मूव होने से रोकेगा। मूव होने से रोकेगा तो देयर विल बी फ्लो रिवर्सल, फ्लो बैक आना शुरू हो जाएगा। और यही कहलाता है सर्जिंग। सर्जिंग यही है और कुछ नहीं। फ्लो रिवर्सल इज सर्जिंग। अब फ्लो रिवर्सल कहाँ पे होता है? सर्ज पॉइंट पे। सर्ज पॉइंट पे पहुंचने के बाद जो फ्लो रिवर्सल होता है उसी को सर्जिंग बोलते हैं। दैट्स ऑल। अब क्योंकि ये फ्लो इस डायरेक्शन में मूव कर रहा था, इम्पेलर इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है कि फ्लो आगे जाए, बट प्रेशर कंडीशन ऐसी है कि फ्लो बैक डायरेक्शन में आने लग जाता है। तो जो कंप्रेसर है उसमें बहुत ही डिस्टर्बेंस होने लगता है। और फ्लो अगर बैक आएगा, बेरिंग्स उस तरीके से डिजाइन नहीं होते तो उसके बेरिंग्स को डैमेज करना शुरू कर देता है। ये मैंने कहीं लिखा भी है, ये उसके बेरिंग्स को डैमेज करना शुरू कर देगा। और क्योंकि यहाँ से कंडीशन है कि फ्लो को आगे पहुंचाए, प्रेशर कंडीशन है कि इसको वापस लाए, तो एक टकराव होगा दोनों के बीच में। वो टकराव की वजह से यहाँ पे वाइब्रेशन जनरेट होने लगते हैं। तो ये डेंजरस सिचुएशन होती है। बेरिंग डैमेज करेगा, वाइब्रेशन होता है, और इस तरीके से कंप्रेसर को डैमेज भी कर सकता है। जनरली इसकी पहचान हम जो प्रैक्टिकल सिचुएशन में करते हैं वो वाइब्रेशन से ही करते हैं। जब बहुत ज़्यादा वाइब्रेशन होने लग जाता है तो जिनको प्रैक्टिकल नॉलेज होती है वो देख के बता देते हैं कि हाँ भाई सर्जिंग होने लग गई है पंप इसमें, कंप्रेसर में। अब इसको रोकने के लिए क्या करते हैं? तो रोकने के लिए इसमें हम लगाते हैं ASV, एंटी सर्ज वॉल्स। एंटी सर्ज वॉल क्या होती हैं कि जैसे इस पे लगाएंगे, यहाँ प्रेशर ज़्यादा है तो ये बैक डायरेक्शन में फ्लो करने की बजाय यहाँ से फ्लो लेके उसको इनलेट पे पहुँचा दो। तो उसको अगर इनलेट पे पहुँचा देंगे तो ये फ्लो बैक डायरेक्शन में ना जाके इसको चैनल दे दिया हमने, चैनलाइज कर दिया इनलेट की साइड में। तो ये प्रेशर फ्लो रिवर्सल नहीं होगा, रादर फ्लो यहाँ से फ्लो करके इधर फ्लो हो जाएगा। सो इससे हमारा सर्जिंग रुक जाता है। सो दिस इज ऑल अबाउट सर्जिंग। चोकिंग के बारे में एक दूसरी वीडियो बनाऊंगा, उसमें समझाने की कोशिश करूंगा। थैंक यू सो मच।